अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों आज मैं आपके लिए मॉडल लेके आया हूँ, वो है मॉडल वीवो Y15। तो फ्रेंड्स इस फ़ोन की जो है आज हम जो स्क्रीन है उसे रिप्लेसमेंट करेंगे। आप देख सकते हैं किस तरह से वो डैमेज है, तो इसे जो है हम रिप्लेसमेंट करेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं ताकि जल्दी से हम जो है आपको काम करके इसका दिखा सकें। तो फ्रेंड्स हमने सबसे पहले जो है इसकी जो है जो स्लाइड है सिम हम उसे बाहर निकाल लेते हैं। और उसके बाद अभी हमने जो है इसकी बैग जो है वो उतार लेनी है। तो ये फ्रेंड्स हमने इसकी बैग जो है से आराम से उतार लिया और अभी इसकी हमने फिंगरप्रिंट जो है उसे अलग कर लेना है। तो ये इसकी बैग जो है हो गई, साइड में हम इसे कर लेते हैं। और इसके बाद अभी हमने जो है इसकी जो पैनल है उसे हम लगा लेते हैं यहाँ पे। तो अभी हमने ये वाले इसके जो पेज हैं इनको रिमूव कर लेते हैं। तो ये हमने जो है इसे रिमूव कर लेते हैं। पेजों जो मुकम्मल है यहाँ पे लगे हुए हैं, तो अभी हमने इसके जो पेज हैं वो मुकम्मल रिमूव कर लिए हैं। अभी इसकी ये जो ऊपर गेट लगा होता है कैमरे के ऊपर और गेट के, हमने आराम से इसे उतार लेना है। और सबसे पहले हमने इसकी जो बैटरी है इसकी स्ट्रिप को निकाल लेना है और फिर इसकी बैटरी को हमने कर लेना है रिमूव। और ये हमारी जो बैटरी है हमने बाहर निकाल ली। ये हमारा जो पैनल है हमने इसे यहाँ से उतार लेना है। तो ये हमने जो है इसकी जो इसके साथ जो टैच लगी होती है हमने इसे काट लेना है। जो टैच ग्राउंड करने की लगी होती है। तो अभी हमने इसे थोड़ा सा हीटअप कर लेते हैं। तो अभी हमने जो है इसका जो पैनल है उसे आराम से बाहर निकाल लेना है। जो पहले वाला ख़राब है हमारा मुकम्मल फोल्डर है।
अभी हमने जो है इसे बाहर निकाल लेते हैं। तो ये निकला है हमारा जो फोल्डर जो ख़राब है। तो ये हमने जो है इसका ख़राब जो पैनल है टूटा हुआ हमने उसे बाहर निकाल लिया। तो फ्रेंड्स अभी हमने क्या करना है कि इससे जो है हमने इससे जो पहले वाला जो है ना उसे हमने उतार लेना है। और उतारने के बाद फ्रेंड्स हमने क्या करना है कि इसे की जो साइडें हैं हमने यहाँ पे T 8000 या 7000 को हमने लगा लेना है। तो अभी हमने जो है इसे चारों साइडों पे हमने इसके हमने अच्छे से T 8000 को लगा लिया। और अभी हमने जो है ये पैनल लिया Y11, 12, 15 और 17 एक ही पैनल है इनका। इसका ओरिजिनल वाला जो पैनल है वो हमने लिया है। तो ये स्टेप को बजाने के लिए यहाँ पे एक रबड़ लगी होती है, हम इसे निकाल लेते हैं। तो ये हमने पैनल को इसमें बिल्कुल अच्छे से बिठा लेना है। ये हमने अपने पैनल को यहाँ पे लगा लिया। तो ये हमने जो है यहाँ पे से लगा लिया। लगाने के बाद फ्रेंड्स हमने क्या करना है कि ये जो इसके नीचे जैन बने होते हैं ये हमने यहाँ पे लगा लिया। उतारने के बाद इसे इस जगह पे हमने स्ट्रिप को जो है लगा लेना है। तो ये हमने इसकी स्ट्रिप जो है यहाँ पे इसे भी लगा लिया। और लगाने के बाद हमने इसकी बैटरी जो यहाँ से उतारी थी हमने वहीं पे से एडजस्ट कर लेना है। और बैटरी रिमूविंग जो पेपर है इसे हमने लगा लेना है। और इसके ऊपर हम रख लेते हैं इसे जो इसका स्टील का जो गेट बना होता है इसे कर लेते हैं फटाफट से बंद। तो ये हमने यहाँ पे लगा लेने हैं जो इसके मुकम्मल पेज हैं इनको
कर लेना है बंद। और फिर इसकी जो है हम ट्राई लेंगे कि हमारा जो फ़ोन है हमने वो किस तरह से जो है वो क्लियर हो गया। तो ये हमने यहाँ पे पेपर लगा लिया। अभी लास्ट फाइनल पे जो है हमने यहाँ पे इसकी जो फिंगरप्रिंट है हमने इसे लगा लेना है। ये हमने लगा लिया इसे, और इस कील को हम रख लेते हैं ऊपर। तो ये हमने कील जो है इसे यहाँ पे ऊपर रख लिया। तो ये हमने जो है यहाँ पे फिंगरप्रिंट स्ट्रिप को लगा लिया, और लगाने के बाद हमारा जो फ़ोन है हमने इसे कर लिया है बंद। अभी इसे ऑन कर लेते हैं और चेक कर लेते हैं। तो इसकी बैटरी जो शायद लो है थोड़ी, तो हम इसे जो है साथ ही चार्ज में लगा लेते हैं ताकि हम फ़ोन को चेक करके आपको दिखा सकें। बैटरी लग जाएगी मैं सेट भी दे। तो ये हमने जो है फ़ोन को कर लिया है ऑन, और अभी हम जो है इस फ़ोन को चेक कर लेते हैं। तो इसकी बैटरी थोड़ी लो थी, इसलिए मैंने साथ ही चार्ज पे लगा लिया इसे। इसे थोड़ा सा क्लीन कर लेते हैं। तो ये हमने जो है इसे चेक कर लिया ज़बरदस्त। तो हमारा जो प्रोसेस है वो बिल्कुल मुकम्मल हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। तो इस तरह की लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दें, और मुझे दीजिए इजाज़त। मैं ज़ाहिर हुसैन नहीं, जब तक नई वीडियो नहीं आती तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।